આસપાસના અનેક વિસ્તાર અને કોલોનીઓમાં પાણી ફરી વળ્યા હતા વૈવટી તંત્ર જાગી ગયું હતું અને હરિયાણાને પાણી બંધ કરવા કહ્યું હતું ત્યાં સુધીમાં બવાના વિસ્તારમાં પાણી ભરાઈ જવા પામ્યા હતા એક બારી એ એમર્જન્સી સિચ્યુએશન પૂરી હો જાય उसके बाद हम हरियाणा इरिगेशन डिपार्टमेंट के साथ मिलकर एक प्रॉपर इंक्वायरी भी करेंगे कि यह नहर ब्रीच क्यों हुआ हालांकि ऐसे ब्रीच के इंसिडेंट एक लास्ट ईयर भी हुआ था सोनीपत के पास एक जगह दीवार ब्रीच हुई थी

તપાસ ક્યારે દર્શે તે તો ભગવાન જાણે પરંતુ હાલ પ્રશાસન અને સરકારની બેદરકારીને લઈ હજારો લાખો લોકોનું જીવન અસ્તવ્યસ્ત વ્યસ્ત બન્યું છે ઘર મકાન રોડ રસ્તાઓ બેટમાં ફેરવાઈ જતા સ્થાનિકોને ભારે નુકસાન થયું છે પરંતુ દિલ્હીની જળ મંત્રી આતિશી પોતાના રાજનૈતિક નિવેદનોમાં વ્યસ્ત છે સબ સો રહે થે હમણી પતાતા ભાઈ એ એ ટૂટ જાયગી તો આજ તો કહે છે તો કોઈ નોબત નહીં આઈથી તો ઈસ્કે બારે મેં જો અમારે કે કાર્યકર્તા મતલબ દેખભાલ આયો उन्होंने उसके बारे में बोला था दो तीन बार उसकी वीडियो बना बना के प्रशासन उनको भेजा था भाई इसको देखो आगे दिक्कत ना आ जाए उन्होंने कोई सुनवाई नहीं की से पानी ये पानी हुआ यहाँ से कम से कम बिना बारह साढ़े बारह बजे से रात के बारे, बारे। सब सोते हुए उठे पता चला देखे तो हालत इतनी खराब हो गई भाई नहर टूटी है इतनी जबरदस्त ये तो सब भ जाएगा मामला यहाँ ये कोई इतनी लंबी चौड़ी कोठियाँ तो नहीं छोटे छोटे घर हैं और छोटे छोटे बच्चे हैं यहाँ जरा देर में डूब जाए मर जाए उनको जिम्मेदार कौन होगा अब सारे निकल निकल का भी ये हालत हो रही है ना निकला जा रहा सुबह से ना लाइट है ना पानी है छोटे छोटे बच्चे हैं रोना पीटना हो रहा है ये हालत देखो बच्चों की एकदम से सारा पानी आ गया लोगों को मौका नहीं मिला अपने घर के सामान वगैरह निकालने के लिए तो लोगों ने जल्दबाजी में क्या किया अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर घर से निकलने की कोशिश करी और वहाँ जाने की कोशिश करी जहाँ पानी नहीं था

तेरे जल मंत्री आरती सिंह पता राजनीतिक निवेदनों में एवं कहे कि आम आदमी पार्टी धारासभ्य कार्यकर्ताओं जे जे कॉलोनी में लोग ने जीवन जरूरी सहाय पूरी पा रहा, तेरे को आग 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 रहा ते है तेरे स्थानिको आ बात ने नकारी रहा है तो कहे कि अत्यारुधी एकप प्रशासनिक अधिकारी आ विस्तार की मुलाकात लीधी नहीं जो पानी भरने की वजह से जो बिजली उसको काट दिया है क्योंकि इलेक्ट्रिक्यूशन का बहुत सीरियस रिस्क रहता है जैसे ही वाटर लॉगिंग खत्म होगी बिजली को रिस्टोर कर दिया जाएगा हमारे विधायक जय भगवान उपकार जी वहाँ पर मौके पे मौजूद हैं और वहाँ पर लोगों को जो भी सहयोग चाहिए वो हम दे रहे हैं सारे के सारे मिडिल क्लास लोग रहे गरीब लोग हैं जिनके घर बारह गज के मकान है यानी पाँव रखते ही जमीन खत्म हो जाती है और नीचे होज बने में उनमें होजों में पानी जा रहा है और मकान इतने कमजोर हो चुके हैं कि इसका कोई पता नहीं कि मकान किसका किस वक्त कि गिर जाए तो ये प्रशासन की गलती है और अभी तक कोई यहाँ के लिए कोई भी विधायक वगैरह कोई नहीं आया अभी यहाँ आना चाहिए लोगों के बीच रहना चाहिए लोगों की मदद करनी चाहिए लोगों के पास खाने के लिए अभी कुछ नहीं है क्योंकि सारा सामान घर के अंदर है और लोगों को बहुत सारी परेशानियां हो रही हैं लोग आने जाने में थोड़ी दिक्कत हो रही है माल का नुकसान हो चुका जान का नुकसान होना बाकी था अधिकारी ने जनावे अनुसार केनाल टूटवागभे मड़ी थी